यह कहानी एक गरीब लोहार की है। वह रोज मेहनत करता लेकिन ज्यादा कमाई नहीं होती। एक दिन उसे जंगल में एक जादुई ताबीज मिला। ताबीज पहनते ही उसका काम तेज और सोना सा चमकदार होने लगा। गांव के लोग उसके औजार खरीदने लगे और वह अमीर बन गया। लेकिन ताबीज ने उसे लालची बना दिया। उसने सबको धोखा देना शुरू किया। तभी ताबीज गायब हो गया और वह फिर से गरीब हो गया। उसे समझ आया कि सच्ची मेहनत ही असली जादू है।